साल भाई। हाँ भाई। अरे भाई मैंने सुना तुमने एक बहुत तगड़ी कबूतरी पकड़ी है यार। अबे यार तुमने एकदम बिल्कुल सही सुना भाई। मैंने पता है अपनी बगल वाली भाई छत से ही है ना भाई, इतनी मस्त कबूतरी भाई पकड़ी है ना, आज ही भाई पकड़ ली भाई, दोपहरी के टाइम बैठी पड़ी थी यार। तो भाई शौक करा दो यार कबूतरी का, कैसी है यार। भाई यार मैं शौक तो करवा दूंगा, मगर भाई ऑडियंस से कह दो लाइक और सब्सक्राइब भाई कर दे जरूर। अरे चलो भाई, एक लाइक सब्सक्राइब जरूर करेंगे, दिखाओ पक्का पक्का भाई। आएंगे ना? पक्का कर देंगे भाई। तो लो भाई शौक कर लो भाई कबूतरी के, कमेंट में भाई जरूर बताना कैसी है। ये देखो भाई।